मैं इस दुनिया का राजा हूँ, मैं तो पापा हूँ, पापा इस दुनिया का पापा। अच्छा बेटा, और मैं तेरा पापा हूँ। हंस क्यों रहे हो बे? चल आज देखते हैं किसमें कितना है दम। हाँ चल आज देख ही लेते हैं। मैं हूँ बांग्लादेश से, और सर आप कहाँ से हो? बेटा मैं तो इंडिया से हूँ, इसीलिए इंडिया वाले दबा के लाइक करो और सब्सक्राइब करो, आज इनको औकात दिखानी है। अच्छा बेटा, मेरा इंजन 3900 सीसी का होता है जो 150 bhp का पावर देता है। और सर आपका? बोला था ना बेटा, बाप से पंगा नहीं, क्योंकि मेरा इंजन 5883 सीसी का होता है जो 525 bhp का पावर देता है। ओ भाई साहब, आपका इंजन तो बहुत पावरफुल है। बेटा मैं इंडियन आर्मी का ट्रक हूँ ना, इसीलिए। अच्छा बेटा, मेरी प्राइस 1,80,00,000। और सर आपका? बेटा मेरी प्राइस में तुम्हारे औकात से बाहर आते हैं, क्योंकि मेरी प्राइस है 40 से 45 लाख। दोस्तों हम दोनों के फाइट हो जाए तो कौन जीतेगा, आप लोग कमेंट में बताओ।